हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आज मेरे पास अभी थोड़ी देर पहले आया था अमेजोन वाले का फ़ोन। बोल रहा था तुम्हारा कीबोर्ड आ गया है तो लेने जाओ। तो मैं जाता हूँ कीबोर्ड लेने, बने रहे मेरे साथ। अच्छा। ले भाई, हम तो आ गए लोकेशन पे, पर पार्सल वाले का कौन ही बेरा। ये 3 पार्सल वाले आ रखे हैं। ये है फ्लिपकार्ट से, पर मारा है अमेजोन का। अब ये लड़का और लड़कियाँ आ रही हैं काम पे से। लो भाई, हमारा ही पार्सल आ गया। भाई हमारा कीबोर्ड ले आए हैं और हमारा पार्सल। अब जाते हैं घर को, देखते हैं कैसा निकला इसमें। ये हो रही हमारी कोठी ना, इसमें मारो रूम है भाई। कोठी कोनी। इस पार्सल ने खोल के देखूं के है इसमें, मतलब के ना कैसा है। ये रहा हमारा लैपटॉप। अब यहाँ में हम चला करेंगे कीबोर्ड और गेम। ये रहा हमारा कीबोर्ड और माउस। ये इसमें ले भैया, यो ऐसा माउस दिखेगा और ऐसा कीबोर्ड।